हाय फ्रेंड्स, मैं रवि। आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल भोपाली फन एंड फूड पर। आज हम लेकर आए एक नया चैलेंज जो कि है मिर्ची पकोड़ा ईटिंग चैलेंज। हमारे पास टोटल 15 मिर्ची पकोड़े रखे हुए हैं थाली में और साथ में हमारे पास है रायता। अब देखना ये है कि मैं 15 मिर्ची पकोड़ा कितने समय में ख़त्म कर पाता हूँ। तो फ्रेंड्स, टाइमर स्टार्ट करते हैं।
तो फ्रेंड्स इस चैलेंज को कंप्लीट करने में मुझे लगा है 5 मिनट 2 सेकंड। तो फ्रेंड्स आज मिर्ची पकौड़ा और रायता खाने में तो बहुत अच्छा लगा, मज़ा आ गया और काफ़ी अच्छा टेस्ट आ रहा था, क्योंकि रायते के साथ मिर्ची पकौड़ा खाना थोड़ा सा अलग, एक यूनिक चैलेंज लाया था मैं। तो मज़ा आया खाने में, बस थोड़ा सा क्या ऑयली ज़्यादा हो जाता है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए बाय।